हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल चंदर टेक्निकल ट्रिक पर। और आज हम आपके लिए आए हैं जूसर मिक्सर मशीन जिसकी मोटर ख़राब हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसकी मोटर निकाल ली है और आज हम इसको रिपेयर करेंगे, चेंज करेंगे कि मोटर को किस तरह से आप घर पर ही चेंज कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और सबसे पहले वीडियो हमारी देखने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू कर लेते हैं। ये इसकी मेन मोटर, ये देखिए दोस्तों, ये जीएमजी की मोटर होती है, इसे जीएमजी की मोटर कहते हैं। और इसमें हमें 3 स्पीड मिल जाती हैं। ये 3 तार स्पीड के हो गए हमारे। और ये हमारा कॉमन का, इसके कनेक्शन किस तरह से करते हैं दिखाते हैं हम आपको इस वीडियो में। और ये जो आपको दो दो पैच दिख रहे हैं, यहाँ पर इसको लगा लेते हैं। इन पेचों में कसी जाएगी ये। और इसको इस तरह से हम लगा लेते हैं यहाँ को। इसको अच्छे से टाइट कर लेते हैं दोस्तों और इसके हम कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये हमारा कीपैड दोस्तों, जो कि 3 स्पीड में होता है ये। और इसी के साथ हमें इसमें एक ओवरलोड मिल जाता है। ये हमारा ओवरलोड जो हमारी मशीन को फूकने से बचाता है। ओवरलोड ऑटोमेटिक काम करता है। ये ज़्यादा हीट वगैरह हो जाती है तो ये ऑटोमेटिक कट मार देता है और हमारी मोटर चलना काम करना बंद कर देती है। तो इसको एक बार हम प्रेस करेंगे, इसको दबाएंगे इस तरह से, तो हमारी मशीन दोबारा से चालू हो जाती है। तो हमारा जो मेन लीड का तार है, एक हम इसमें जोड़ देंगे इस तरह से। और एक हमारा तार ये कीपैड में जुड़ा रहता है इस तरह से। तो हमारी जो मोटर के 3 तार हैं, ये देखिए, ये 3 स्पीड के अलग हैं। और ये जो सिंगल तार है, ये हमारा कॉमन को हमें यहाँ जोड़ देंगे ओवरलोड के इस हिस्से में। तो दोस्तों देखिए, फाइनली हमने इसकी 3 स्पीड के तार जोड़ लिए हैं। इस तरह से इसको जोड़ लेते हैं। एक बार इसको यूज़ करके देख लेते हैं हमारी ठीक से वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो इसे हमने अच्छे से फिट कर लिया है दोस्तों। और इसमें एक ये कपलिंग लगी रहती है, इसको भी हम इसको यहाँ पर लगा लेंगे। उल्टी चूड़ी होती है इसमें इस तरह से। हम एक बार चला के देख लेते हैं। तो इसे हम सीरीज में चला रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, ये हमारी अच्छे से वर्क कर रही है दोस्तों। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो पर कमेंट करिए और बताइएगा कि आपको हमें वीडियो कैसी लगी। और अगर अच्छी लगी हो हमारी वीडियो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहने के लिए प्लीज़ दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।